ऑलराइट गाइज, वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। आप सभी का स्वागत करता हूँ एक नई वीडियो में। और गाइज ईयर एंड आ रहा था तो मैंने सोचा कि थोड़ा भगवान का दर्शन किया जाए, और मंदिर पूरा हिल स्टेशन के ऊपर ही था। बट मंदिर में पहुँचने से पहले मैंने कुछ सनसेट का ड्रोन फुटेजेस रिकॉर्ड किया था, आप लोग देखो। और आई होप आप लोग एंजॉय करोगे ये शॉर्ट्स। लेट्स वॉच एंड एंजॉय गाइज एंड ड्रॉप योर वैल्यूएबल कमेंट्स।